So now we have the first revision test and the syllabus for its revision. Now coming to the second revision test and the syllabus, that is circulation and excretion. ठीक है, so this is circulation, circulation or the transportation, transportation of the materials. Circulation as in the case of the human beings we have studied, and transportation in case of the plants. Means what? Circulation means that is the material should be circulated to the various body cells, है ना, various body parts. Parts includes the cells as well. अब आप लोगों ने न्यूट्रिशन पढ़ा, उसमें हमने एक स्टेप पढ़ा था assimilation. Assimilation किया. What is that assimilation? उसमें हमने बोला that whatsoever the absorbed material is, that will be distributed to the whole of the body. That is assimilation. Who is going to distribute? That is the circulatory system which is concerned with it. So now what is the circulatory system? Circulatory system that has particular components. What are the various components of the circulatory system? Yes. Heart, that is the pumping unit, or blood vessels. Blood vessels are there, or heart, blood vessels, lungs. वो तो हो गई arteries, veins, capillaries, blood vessels, or blood. ब्लड जिसने घूमना है ना, हार्ट ने तो पंप करना है, ब्लड वेसल्स ने ब्लड चलना है. ठीक है, सो दीज आर द थ्री कंपोनेंट्स ऑफ द सर्कुलेटरी सिस्टम. सर्कुलेटरी सिस्टम वी हैव स्टडीड दैट इन द लोअर ऑर्गेनिजम्स इट इज द ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, इन द हायर ऑर्गेनिजम्स इट इज द क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, है ना. ये हमने पढ़ा ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, एज द नेम इज सजेस्टिंग, इट इज द ब्लड इज फ्लोइंग इन सम ओपन कैविटीज ऑफ योर बॉडी, राइट, in the open cavities, open areas within your body that is not packed by the blood vessels walls, hai na, the blood is not running in the blood vessels. So that is, if running in the blood vessels, packed type of the structure is there where the blood flows, that is a closed circulatory system. That is found in our body, that is the humans. Theek hai, open circulatory system jahan ye body cavities mein flow karta hai, there are no pipelines like the blood vessels, but it is only flowing through the open cavities in the body, and that open cavity flow jo hai, that can be well imagined and seen in the arthropoda members, that is cockroaches. And ji, that is in the body cavity, jaise organs hain, theek hai, to uske sath sari khali jagah hai, sirf ye khali jagah se as such pura move karta, theek hai, there are no particular blood vessels through which hamara body jo hai, jaise hum bolte hain na skin pe cut lag gaya kai baar to hamara blood ooze out nahi hota, kyun nahi hota, kyunki skin ki apni layers hi cut hui hongi, थोड़ा सा कट लगा होगा, जब ब्लड वेसल कटेगा तो उसके बाद वो फ्लो होगा, है ना, ब्लड वेसल, क्योंकि वो पैक्ड पाइपलाइंस के अंदर ब्लड फ्लो कर रहे हैं. ठीक है, लेकिन यहाँ पे ओपन सर्कुलेटरी में क्या होता है, देयर आर बॉडी कैविटीज, खाली जगहें बॉडी के अंदर जिसके अंदर ये फ्लो करता है, ब्लड फ्लो करता है, एंड द एग्जाम्पल इज दैट ऑफ द आर्थ्रोपोडा मेंबर्स लाइक कॉकरोचेस. ठीक है, कॉकरोचेस हैव द ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, एंड वी द कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स हैव द क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम. ठीक है, along with this we have also studied about the circulatory system mein circulation ka jo process hai, not the circulatory but circulation ka jo process hai, that can be single circulation or double circulation. Double circulation is seen in what? In our body, that is in humans, hai na, and single circulation is seen in the lower organisms like fishes. Okay, why they are having the single and we are having double circulation, what is? Because of the structure of heart, because of the structure of heart, we do have, what is the structure? Yes, we do have the four chambered heart. ठीक है, हमारा जो heart है, four chambered heart है, which is responsible for providing double circulation. Because the left and the right side is properly partitioned, ठीक है, properly separated from one another. Single circulation क्यों हो रहा है? Because if there is two or three chambered heart. Two or three chambered. Two chambered is in fishes and three chambered is in frogs. That is the amphibians or the reptiles. Even reptiles, में एक हमारे पास exception होता है. That is crocodile having four chambered heart. ठीक है. All reptiles, all amphibians have three chambered heart. All the fishes have two chambered heart. And there is an exception in three chambered heart reptilia. There is reptilia में there is crocodiles which are having the four chambered heart. ठीक है,
सो दिस इज द सर्कुलेशन. डबल सर्कुलेशन कब हम बोलते हैं? जब ये हमारे पास आता है कंसेप्ट, जब हमारे हाथ में से ट्वाइस ब्लड जो है वो फ्लो आउट होता है. ठीक है, सो दिस इज द ब्लड, लेट्स से द डबल सर्कुलेशन दैट टेक्स प्लेस व्हेन, लेट्स से दिस इज द फोर चैम्बर्स ऑफ द हार्ट. ठीक है, ये फोर चैम्बर्स हमने बना दिए. ये फोर चैम्बर्स में से लेफ्ट और राइट पूरी तरह से पार्टीशन है, लेकिन अपर एंड लोअर चैम्बर्स जो है वो दोनों कनेक्शन में है. ठीक है, दैट इज थ्रू द वाल्व्स उनकी एंट्रीज जो है वो रोकी गई है, कंट्रोल करी गई है, लेकिन अदरवाइज दे आर इन कनेक्शन. ठीक है, व्हाट इज द नेम गिवन टू द दिस साइड ऑफ द हार्ट? लेफ्ट. दिस इज द लेफ्ट अपर चैम्बर कॉल्ड इज लेफ्ट ऑरिकल. दिस इज लेफ्ट वेंट्रिकल. दिस इज राइट वेंट्रिकल एंड राइट ऑरिकल. देन द ब्लड, ब्लड का मूवमेंट कहाँ कहाँ होता है? एट्रियम भी कह सकते हैं, ऑरिकल भी कह सकते हैं, एट्रिया भी कह सकते हैं. हाँ, एट्रिया, एट्रियम, ऑरिकल, तीनों नेम इसके. ठीक है, नहीं, स्टार्ट कहाँ से होता है? दैट इज विद द एक्सचेंज ऑफ गैसेस ऑन द लंग्स. ठीक है, सो लंग्स में हमारे पास दिस इज द क्रॉस सेक्शन ऑफ द लंग्स, लेट्स से दिस इज द ब्लड वेसल्स अवेलेबल ऑन द लंग्स. ठीक है, जो लंग्स के कनेक्शन में है, जिसके साथ एक्सचेंज ऑफ गैसेज जो है वो पॉसिबल हो पाएंगे. राइट, इफ दीज आर द लंग्स, दीज आर द लंग्स के ऊपर जो ब्लड वेसल्स लगे हुए हैं, कैपिलरीज लगी हैं लंग्स के ऊपर, उन्होंने क्या किया हमारे को, ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स ये कैपिलरीज है, आर्टरी है, वेन. ठीक है, सॉरी, ये आर्टरी है, ये वेन है, कि ये आर्टरी है, वेन, ये आर्टरी है, ये वेन है, ये आर्टरी है, ये वेन. ठीक है, ये वेन कौन सी वेन है जो हार्ट लेके जाएगी, सॉरी, हार्ट की तरफ ब्लड लेके जाएगी? हाँ, क्या होगा? पल्मोनरी वेन. पल्मोनरी वेन, दिस इज कैरिंग द क्या? अच्छा, हार्ट और लंग्स के बीच में जो भी कनेक्शन देंगी ब्लड वेसल्स, उसका नाम पल्मोनरी से होगा. यस, ठीक है, सो दिस इज लंग्स में से जो ब्लड वेसल्स लेके जाती हैं टुवर्ड्स द हार्ट, बट टुवर्ड्स द अपर चैम्बर. दिस इज ऑरिकल. ऑरिकल्स आर द रिसीविंग यूनिट. ठीक है, ऑरिकल्स ने लेना है, वेंट्रिकल्स ने देना है. ठीक है, वेंट्रिकल्स आर द गिविंग यूनिट. ठीक है, वेंट्रिकल्स आर टू रिलीज आउट, ऑरिकल्स आर टू कलेक्ट इन. ठीक है, सो यहाँ पे हमारे पास पल्मोनरी वेन से ब्लड आया ऑरिकल्स में, लेफ्ट ऑरिकल में, देन इसके बाद ये पंप आउट हो गया, नीचे गया वेंट्रिकल में. वेंट्रिकल्स जो होते हैं, इनकी वॉल्स थिकर होती है. वाई? बिकॉज हेयर ऑरिकल्स में थिन क्यों है? क्योंकि इसने सिर्फ इतना सा पैसेज अपना भेजिए, लेकिन वेंट्रिकल्स की वॉल जो है वो थिकर होती है. क्यों थिकर होती है? क्योंकि इसने पूरी बॉडी में सर्कुलेशन देना. ठीक है, सो लेफ्ट वेंट्रिकल से जब पंप लगा तो ये निकल के वापस बाहर, बाहर से ये दोबारा इन टू द नेक्स्ट, दैट इज द कहाँ जाएगा? बॉडी ऑर्गन्स में जाएगा, बॉडी टिश्यूज के साथ एक्सचेंज हो जाएगा. सो दिस इज अगेन, देयर इज द क्रॉस सेक्शन ऑफ द टिश्यूज लाइक दिस समथिंग. ठीक है, द ब्लड वेसल्स, द ब्लड वेसल्स दे आर रनिंग अगेन अलोंग द, ये जो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं बच्चे, ये ब्लड वेसल्स हैं, ये कैपिलरीज हैं. ठीक है, ये जो नेटवर्क शो कर रही हूँ मैं यहाँ पे, दैट इज द कैपिलरी. द कैपिलरीज दैट नाउ द ब्लड इज पासिंग थ्रू दिस, व्हाट इज दिस ब्लड वेसल कॉल्ड एज? आयोटा. दिस इज द मेन आर्टरी, दिस इज मेन आर्टरी, आयोटा. ओके, द आर्टरी, मेन आर्टरी दैट इज आयोटा कैरीज द ब्लड टुवर्ड्स द body tissues now. So this is the body tissues, body cells or the organs to which it will be providing the gases now. Getting? अब इसके बाद क्या हुआ? Further body tissues में से blood जो है वो निकल के जाएगा आगे, कौन सा blood जाएगा? Deoxygenated. क्योंकि यहाँ पे exchange हुआ, देखो यहाँ से क्या हुआ था, there is oxygen. You can imagine this is a blood vessel. ये जो शेडेड शेडेड पोर्शंस हैं, ये सारा ब्लड वेसल. ओके, कैन यू इमेजिन दिस? अ ब्लड वेसल, नीचे वाला जो है दैट इज द एक्सपोज पार्ट ऑफ द टिश्यू. ठीक है, अब यहाँ पे क्या था, टिश्यू किसका था? लंग्स का. लंग्स ने ऑक्सीजन दिया था तो ब्लड वेसल में ऐड हो रहा था, है ना? ऐसे ही है ना, हम ऑक्सीजन कैरी करते हुए यहाँ पे पहुंचे, कौन सा ब्लड था ये? ऑक्सीजन. ऑक्सीजन वाला ब्लड ही यहाँ पे आ गया, दिस इज वॉट ऑक्सीजन वाला ब्लड, है ना, वही चला ना, यहाँ से घूमा, यहाँ से निकला, ऑक्सीजन वाला ब्लड पहुंचा. अब यहाँ पे हमारे बॉडी टिश्यूज के रिक्वायरमेंट है ऑक्सीजन, सो दे विल बी टेकिंग इन ऑक्सीजन, इन्होंने ऑक्सीजन ले लेना है वही वाला ब्लड वेसल से,
एंड बदले में वापस क्या दे देना है, दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, द रिलीज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. जो हमारे आरबीसीज होते हैं दे आर द डिस्क शेप स्ट्रक्चर्स लाइक दिस, राइट. दे आर हैविंग द एसोसिएशन ऑफ सम प्रोटीन दैट इज द हीमोग्लोबिन. Hemoglobin has, this is hemoglobin, has the best match with oxygen, next best match with the carbon dioxide as well. The oxygen which has been released by this Hb, ये hemoglobin ने जो oxygen छोड़ दिया, अब क्या होगा, next cycle में वो Hb खाली है ना, वो खाली है और carbon dioxide का molecule अगर पड़ा होगा तो it will be taking down. ठीक है, सो इट हैज द बेस्ट मैच और द अफिनिटी फॉर, वी यूज द वर्ड अफिनिटी. व्हाट इज दैट वर्ड, अफिनिटी. अफिनिटी मींस इट हैज अ बेस्ट मैच विद ऑक्सीजन. इट हैज अ अफिनिटी फॉर ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड एज वेल एज विद मोनोऑक्साइड ऑल्सो, कार्बन मोनोऑक्साइड. तभी कहते हैं ना पॉल्यूटेड साइट पे एकदम से फेंट क्यों हो जाता है बंदा, क्योंकि हमारी बॉडी में सेल्स में कार्बन मोनोऑक्साइड पहुंचना शुरू हो जाता है. अगर आप पॉल्यूटेड साइट पे खड़े होते हो तो कार्बन मोनोऑक्साइड इनहेल कर रहे हैं हम, तो वो एकदम से हमारी बॉडी में पूरी में सर्कुलेट हो जाएगी. ऐसा नहीं है कि हमें वो कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी. इट इज सर्कुलेटेड, व्हाई, बिकॉज हीमोग्लोबिन हैज अफिनिटी फॉर दैट ऑल्सो. ठीक है, इट कैन कंबाइन विद कार्बन मोनोऑक्साइड एज वेल, लीडिंग टू द सेल्स में कार्बन मोनोऑक्साइड पहुंचा देगी. और अगर कंटिन्यूस एक्सपोजर रहता है हमारा बॉडी का कार्बन मोनोऑक्साइड में, इवन फॉर 10 मिनट्स द पर्सन विल डाई. इट इज बिकॉज विद इन 10 मिनट्स पूरी बॉडी के सेल्स में कार्बन मोनोऑक्साइड फिक्स हो जानी है जाके, क्योंकि ऑक्सीजन तो जाती है तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाती है, वो तो प्रोसेस नेचुरल है. ग्लूकोज का ब्रेक डाउन होगा, ऑक्सीजन अंदर गया, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकला, है ना. लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड का रिएक्शन क्या, कुछ भी नहीं, तो वो एक्यूमुलेट ही होती रहती है बॉडी के अंदर, जिसकी वजह से वो एकदम से एंड में क्या करेगी, ऑक्सीजन कट ऑफ हो जाएगी हमारी बॉडी से. जब बहुत ज्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड भरती रहती है, ऑक्सीजन बिल्कुल कट ऑफ, और हमारे सारे ऑर्गन में एनर्जी जो है वो कम पड़नी शुरू हो जाती है, एंड बाय द टाइम द पर्सन डाइज. ठीक है, सो दिस इज, दे हैव द अफिनिटी फॉर ऑक्सीजन एज वेल एज अ कार्बन डाइऑक्साइड. सो दिस इज द आरबीसी. हां जी, अफिनिटी मींस लव फॉर, है ना, अफिनिटी दैट कैन हैव द बेस्ट मैच विद ऑक्सीजन. अगर उसके अंदर एयर है, जैसे हम ये नहीं कहते कि वी इनहेल इन ओनली ऑक्सीजन, है ना, वी इनहेल इन ओनली द, सॉरी, वी एक्सहेल आउट ओनली द कार्बन डाइऑक्साइड, है ना, हम ये नहीं कहते. हम क्या कहते हैं, वी इनहेल इन एयर रिच इन ऑक्सीजन. एयर जाती है अंदर, नाइट्रोजन वगैरह ये वो सब चीजें गैसेस भी तो जाती हैं, लेकिन वो सारी चीजें हमारी सर्कुलेट नहीं होंगी. क्यों? क्योंकि हमारा हीमोग्लोबिन का जो एक लव फॉर है, दैट इज ओनली फॉर ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड. इट विल बी हैविंग द अफिनिटी फॉर ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड. सो इट विल बी चूजिंग आउट फ्रॉम ऑल दोस गैसेस ऑफ द एयर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल एंड इट विल बी टेकिंग इट, दैट्स इट, है ना. एंड जब ये टिश्यूज के पास जाता है तो वहां पे ऑक्सीजन तो उसकी रिक्वायरमेंट है, तो ऑक्सीजन फ्री नहीं मिल रहा उसको, है ना, बाहर तो मतलब सराउंडिंग्स में नहीं मिल रहा ऑर्गन के. ऑर्गन से निकलता हुआ उसकी सराउंडिंग्स में आता हुआ क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड. तो फिर वो उसकी अफिनिटी पकड़ लेता है, तो उसके साथ बॉन्ड कर जाता है. दिस इज बॉन्डिंग, बॉन्डिंग बेसिकली. ठीक है, सो वॉट हैपन्स नेक्स्ट. नाउ अगेन रिसीविंग यूनिट कौन बोला था मैंने, ऑरिकल. ठीक है, सो ऑरिकल्स में वापस फिर से ये ब्लड जो है दैट विल बी मूविंग इनटू द ऑरिकल्स अगेन, बैक इनटू द ऑरिकल्स, गेटिंग. ठीक है, ऑरिकल्स में जाएगा थ्रू व्हाट, वेना कावा, दैट इज अ थ्रू वेन, दैट इज अ मेन वेन, है ना. तो मेन वेन, मेन आर्टरी यहाँ पे लगे हैं बॉडी टिश्यूज और हार्ट के बीच में. ठीक है, अब इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड आया, ये ब्लड हमारा वापस फिर से ऑरिकल से वेंट्रिकल जाएगा, जैसे इधर हुआ, वापस इसको फिर से प्रेशर लगेगा, एंड देन इट विल बी गोइंग बैक इनटू द वेयर लंग्स. यस, सो इट इज गोइंग बैक इनटू द लंग्स, एंड हेंस दिस इज द थ्रू द पल्मोनरी आर्टरी. दिस इज थ्रू पल्मोनरी आर्टरी दैट नाउ द कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड दैट इज गोइंग टू बी गिवन बैक इनटू द lungs. ठीक है, the tissues of the lungs will be getting this carbon dioxide, and as a result of respiration, the carbon dioxide is thrown out. Getting? यही RBC? हाँ जी. क्या कह रहे हो? दोनों क्या? दोनों ventricles? हाँ. Total, overall, पूरे की thick होती है. वेंट्रिकल तो लंग्स तक लेके जा रहा है, लेकिन ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड है ना,
सो इट इज थिकर एज कम्पेरेटिवली एंड इट नीड्स मोर प्रेशर. ठीक है, ऑक्सीजन वाला तो हमारा ब्लड जो है वो फटाफट से घूम जाएगा, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड वेल को एक तो एंटी ग्रेविटी लेके जाना है, ऊपर से वो भारी है. ठीक है, तो इसके लिए भी प्रेशर चाहिए. तो दैट इज वाई द वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल इज ऑल्सो हैविंग द थिकर वॉल. ठीक है, ओके. सो यहाँ पे हमारे पास अब ये हुआ है डबल सर्कुलेशन. डबल मतलब वन टाइम द ब्लड एंटर्ड लेफ्ट साइड, एग्जिटेड आउट, अगेन एंटर द राइट साइड एंड कंप्लीटेड वन सर्कुलेशन कॉल्ड एज डबल सर्कुलेशन. ठीक है, जब दो बार हमारे हार्ट में से ब्लड पास आउट होता है टू कंप्लीट अ सिंगल सर्कुलेशन, टू कंप्लीट वन सर्कुलेशन, इट इज कॉल्ड एज डबल सर्कुलेशन. द फिनोमेना इज कॉल्ड एज डबल सर्कुलेशन. फर्दर इट कंप्राइजेस ऑफ द टू सर्कुलेशन टाइम्स. व्हाट आर दोस? दिस डबल सर्कुलेशन कंप्राइजेस ऑफ टू सिस्टमिक, सिस्टमैटिक नहीं होता. एक तो आपकी कितनी कॉपीज मैंने जितनी भी अभी तक चेक करी है आपकी 10th क्लासेस की, इट इज नॉट सिस्टमैटिक, इट इज सिस्टेमिक. ओके, नॉट सिस्टमैटिक. काफियों में मैंने ये चेंज किया, इट इज सिस्टेमिक सर्कुलेशन. ओके, एंड दिस इज पल्मोनरी सर्कुलेशन. जहां लंग वर्ड आएगा वहां पल्मोनरी वर्ड जरूर आएगा. ठीक है, बायोलॉजिकल टर्म दैट इज फॉर लंग्स इज पल्मोनरी. यू विल नॉट बी जस्ट कंफ्यूज बिकॉज ऑफ द पल्मोनरी. ओके, वर्ड पल्मोनरी वर्ड मीन्स दैट इज द लंग्स. हाँ जी जसलीन, यू हैव अ डाउट मैम? जो आपने ये बॉडी टिश्यूज में अफिनिटी वाला बताया, एक बार थोड़ा सा ब्रीफ में फिर से रिपीट करिए. अफिनिटी सिर्फ बॉडी टिश्यूज में नहीं, सारे टिश्यूज में है, सारे लंग्स में भी, यहाँ पे भी अफिनिटी थ्रू आउट द बॉडी है. अफिनिटी का मतलब क्या है, जस्ट लिसन. अफिनिटी मीन्स दैट इज द बॉन्ड ऑफ हीमोग्लोबिन. ठीक है, व्हेन देयर इज दिस इज अ हीमोग्लोबिन, लेट्स से ये हमारे पास एक आरबीसी और हीमोग्लोबिन अवेलेबल है. ठीक है, इस हीमोग्लोबिन की सराउंडिंग्स में जब तक तो ये वाला हीमोग्लोबिन सेल्स, आरबीसी सेल्स, ब्लड वाले सेल्स हमारे इनके पास है, लंग्स के क्रॉस सेक्शन के पास है, लंग्स के पास है. ठीक है, तब तक उसका एनवायरनमेंट रिच इन ऑक्सीजन है, तब तक वो रिलीज आउट ऑक्सीजन कर रहे हैं ना, क्योंकि हम ऑक्सीजन इनहेल इन कर रहे हैं. ठीक है, सो इट इज हैविंग मोर ऑफ द ऑक्सीजन विच इज कमिंग इनटू द लंग्स. तो लंग्स आर रिच विद ऑक्सीजन हियर. ऑक्सीजन सारी गैसेज आई, लेकिन ऑक्सीजन जो है उसकी अफिनिटी पकड़ी है इसने, यानी ये हीमोग्लोबिन को जब सराउंडिंग में ऑक्सीजन मिला तो इसने उठा के बॉन्ड कर दिया ऑक्सीजन से फटाफट से. एज सून एज अ मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन इज अवेलेबल, हीमोग्लोबिन बाइंड्स इट एंड कैरीज इट थ्रू द बॉडी. ठीक है, ये बॉडी में दूसरी तरफ लेके जाएगा, जहां रिक्वायरमेंट ऑक्सीजन की वहां पे जाके दे देगा. ठीक है, दिस इज नॉट जस्ट वन मॉलिक्यूल एंड वन सेल विच इज देयर इन द ब्लड, बहुत सारे सेल्स हैं, न्यूमरस ऑफ सेल्स आते हैं. तो ये सारे सेल्स यही करते हैं, क्योंकि सर्कुलेशन चल रहा है ना, इस तरह से ये बॉडी के अंदर ये सर्कुलेशन चलता जा रहा है. ठीक है, दिस वे इट इज रोटेटिंग, दिस सर्कुलेशन एज इट गोज फ्रॉम द लंग्स. ठीक है, जैसे ये आरबीसीज जो है ये लंग्स से होते हुए गए, ऑक्सीजन पकड़ा, आगे गए हार्ट के पास, हार्ट ने यहाँ पे पंपिंग दे दिया, फिर से आगे निकला बॉडी टिश्यूज को, कहीं ना कहीं रिक्वायरमेंट था इसने रिलीज कर दिया ऑक्सीजन, रिलीज आउट. ठीक है, व्हेन दिस ऑक्सीजन इज रिलीज आउट, नाउ इट इज एम्प्टी, खाली है. अब खाली भी वापस जा सकता है, ऐसा नहीं है कि खाली हो गया तो वापस नहीं जाना. कार्बन डाइऑक्साइड अवेलेबल है तो उठा लेगा, नहीं अवेलेबल है तो निकल जाएगा, ताकि वो अगला ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल उठा सके. ठीक है, जब ऑक्सीजन इसने छोड़ दिया, वो ऑक्सीजन कहाँ गया, बॉडी टिश्यू के अंदर ना. तो यही तो हमने कल पढ़ा था कि ऑक्सीजन में ग्लूकोज और ऑक्सीजन जो है वो सेल के अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट है ना. तो ये ऑक्सीजन जो हीमोग्लोबिन ने रिलीज की वो सेल में चली गई, टिश्यूज में चली गई ना, ऑक्सीजन जो है वो अंदर आ गई. ये ऑक्सीजन मैंने अंदर भेजी, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल दी. ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ निकली, ये टिश्यूज में से निकली कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, ये रेस्पिरेशन वाला कंसेप्ट है आपका. ठीक है, अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल के बाहर आ रही है, वो देखेगा कि कोई आरबीसी अवेलेबल है जो खाली है ना. सो इफ देयर इज वन अवेलेबल, इट विल बी बाइंडिंग विद दैट हीमोग्लोबिन एंड हेंस इट विल बी कैरीड बैक टुवर्ड्स द लंग्स. अब जब तक वो लंग्स के पास, ये वाला HBCO2 जो है, जब तक ये लंग्स के पास नहीं पहुंचेगा, ये एम्प्टी आउट नहीं होगा. क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड रस्ते में किसी की रिक्वायरमेंट नहीं है, है ना. ये एक ऑर्गन को दिया, लेट से इसने इंटेस्टाइन को दे दिया ऑक्सीजन बाहर से, और दूसरा इसके पास ऊपर लिवर के पास पहुंच गया. पर लेकिन लिवर के पास जाके उसकी रिक्वायरमेंट कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, ऑक्सीजन, है ना. सो कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ेगा नहीं, यहां तक पहुंचेगी, कार्बन डाइऑक्साइड फिर रिलीज करेगा. तो ब्लड में से यहां से जो निकल के वापस लंग्स में जाती है,
दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड. अंदर जो एंटर हो रही है दैट इज ऑक्सीजन. अंदर एंटर हो रही है ऑक्सीजन, बाहर निकल निकल के जा रही है दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड. गॉट इट? हाँ जी जसलीन एंड ऑल अदर्स. हाँ जी क्लियर? एनी कंफ्यूजन टू एनी वन? ऑल सेट? ओके. So this is, I told you here that these are called as pulmonary circulation and systemic circulation. The two circulations that compile are forming a double circulation. ठीक है जी. Next, हम aorta को यहाँ main artery कह रहे हैं और vena cava को हमने main vein बोला. क्यों? क्या ये artery vein नहीं है? हैं तो क्या है artery veins के लिए? क्या ये same ही काम कर रही हैं? No. पल्मोनरी आर्टरी एंड पल्मोनरी वेन, दीज टू आर एक्सेप्शंस टू ऑल द अदर आर्टरीज एंड वेन्स. अब इसका काम समझने के लिए हमें क्या करना है? दिस इज पल्मोनरी आर्टरी बट एन एक्सेप्शन टू ऑल आर्टरीज. व्हाई? हाँ, दिस इज क्योंकि ये देखो, अब पहले तो डायरेक्शन देखो, ये डायरेक्शन है, दिस इज द डायरेक्शन फॉर पल्मोनरी आर्टरी गोइंग अवे फ्रॉम हार्ट, है ना? दिस इज ऑल्सो कैरिंग अवे फ्रॉम हार्ट. ठीक है, ए से याद रखना, ए फॉर आर्टरी, ए फॉर अवे. ठीक है, ए फॉर आर्टरी, ए फॉर अवे, दे आर गोइंग टू कैरी द ब्लड अवे फ्रॉम द हार्ट. गॉट इट? बट दिस इज कैरिंग व्हाट टाइप ऑफ ब्लड? डी ऑक्सीजनेटेड. ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड लेके गई थी. This is carrying the oxygenated blood. That is why this has been marked as an exception to all other arteries. हाँ जी, arteries always carries oxygenated blood. ये main क्यों बोली हमने? क्योंकि एक तो ये heart से first reason type of artery है. पहला तो काम यही है ना कि body में जो oxygen actual में circulation हो रही है, that is because of this aorta. Aorta heart से निकल के यहाँ तक आती है, इधर आते ही ये branch up हो जाती है. ठीक है, कुछ साइड पे निकल जाती है, पीछे निकल जाती है, जैसे ये हार्ट है तो ये aorta आई. ठीक है, यहाँ पे पहुंचते इसने ब्रांचिंग कर दिया एंड ऑल्सो साइड पे पीछे निकल गया. क्यों? क्योंकि ये ऊपर वाले हार्ट मतलब बॉडी पार्ट की तरफ भी देगा और नीचे जाएगा तो नीचे जाके भी यहाँ पे ब्रांचिंग दे देगा और बाकी बॉडी पार्ट की देगा. सो दिस इज द वन विच इज गोइंग टू सर्कुलेट द मेन ब्लड विच इज पंप्ड अंडर प्रेशर टू ऑल द बॉडी ऑर्गन्स. मेन ये है. ठीक है, सो दिस इज व्हाई वी कॉल इट एज अ मेन आर्टरी. और मेन आर्टरी से जो उलट थोड़ा काम करेगा वो एक्सेप्शन होगा, दैट इज पल्मोनरी आर्टरी. व्हाट इज, सो व्हाट इज द रोल ऑफ द मेन आर्टरी? वन, टू कैरी द ब्लड अवे फ्रॉम हार्ट. व्हाट टाइप ऑफ ब्लड? ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ठीक है, गेटिंग? कमिंग बैक टू दिस, दिस इज पल्मोनरी आर्टरी. दिस इज ऑल्सो कैरिंग द ब्लड अवे फ्रॉम हार्ट, क्योंकि आर्टरी है अवे लेके जाएगी. बट व्हाट टाइप ऑफ ब्लड? कार्बन डाइऑक्साइड, डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ठीक है, अगर आप इस पूरे को इस तरह से हाफ करेंगे, यू विल सी हाथ के साथ साथ यू विल सी दैट द राइट साइड, सॉरी दिस लेफ्ट साइड, द लेफ्ट साइड ऑफ दिस फ्लोचार्ट दैट ऑक्यूपाइज ओनली द ऑक्सीजनेटेड टाइप ऑफ द ब्लड, दैट इज ऑल ऑक्यूपाइड बाय द ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ये वाला वेन, ये वाला आर्टरी, ये सब में ऑक्सीजनेटेड. राइट साइड जो है दैट इज ऑल कैरिंग द डी ऑक्सीजनेटेड. ठीक है, पर ऐसा हमारी बॉडी में नहीं है. हमारी बॉडी ऐसी नहीं है, ये हमारी बॉडी में सिर्फ लेफ्ट साइड जो है दैट इज कैरिंग द ऑक्सीजनेटेड एंड द राइट साइड इज कैरिंग ओनली कार्बन डाइऑक्साइड. ऐसा बॉडी में नहीं है. ठीक है, ये सिर्फ समझने के लिए. ओके, दिस कंसेप्ट हैज बीन मेड इजियर. इन चीजों को प्लेस किया ऑक्सीजनेटेड, क्योंकि वो लेफ्ट साइड ऑक्सीजनेटेड कैरी करती है. सिर्फ हार्ट में लेफ्ट और राइट ऑक्सीजनेटेड कैरी करती है. ठीक है, अदरवाइज आर्टरीज वेन्स तो सारी बॉडी में ऐसी है. ठीक है, कमिंग टू द नेक्स्ट, पल्मोनरी वेन इज ऑल्सो एन एक्सेप्शन टू वेना कावा. व्हाई? And what is the direction? That is they carry towards the heart. So this is vena cava. So it is pouring the blood towards the heart. Both, है ना? So both of these are pouring towards the heart. But this carries deoxygenated because of the right side. This carries oxygenated because of the left side. ठीक है जी? Clear? So pulmonary आर्टरी क्यों नहीं कह सकते? मेन तो काम इसका अवे लेके जाना है ना हार्ट से.
एक चीज उन्होंने अकॉर्डिंगली समझ ली, अब अगर टर्मिनोलॉजी किसी इस तरह से बनी होती तो वैसे बन जाती है ना, जिसने जैसी टर्मिनोलॉजी स्टार्टअप कर दी तो वैसे ही चलती आ रही है। एक चीज उसने कॉमन कर दिया, हो सकता है उसके स्ट्रक्चर्स में डिफरेंसेस हो सकता है इसके अंदर पल्मोनरी आर्टरी में, क्योंकि वेल्स भी नहीं होते आई गेस, वेल्स आर प्रेजेंट इन द वेन्स है ना, सो इसलिए इसको वेन भी बोला। बाकी भी तो स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटीज होंगी ना, तभी तो हमने नाम बोला। हमने यहाँ पे सिर्फ दो पॉइंट्स कंसिडर किए, अदरवाइज बाकी भी स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटीज हैं। स्ट्रक्चर ल्यूमन कैसा है, वाइड है, नैरो है, वेल्स है, नहीं है, तो ऐसा वैसा जो भी स्ट्रक्चर्स है, सो ये सारे स्ट्रक्चर्स अवेलेबल वेन वाले होंगे इसलिए इसको वेन बोला। वो सारे स्ट्रक्चर्स आर्टरी वाले होंगे इसलिए आर्टरी बोला। लेकिन बाद में क्या हुआ, क्योंकि ये ऐसी आर्टरी है जैसा काम नहीं कर रही, एक करेक्टर डिफरेंट आ गया। कौन सा करेक्टर आया? ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड। एक करेक्टर के डिफरेंस की वजह से इसको एक्सेप्शन का नाम है। ठीक है, बायो में बेटा आपको कभी भी कोई भी चीज में सेम करेक्टर फॉलोड बाय ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म पॉसिबल नहीं होगा। ठीक है, बायो में इट इज ऑलवेज एन एक्सेप्शन बिकॉज द लिविंग ऑर्गेनिजम्स दे आर न्यूमरस है ना, नियरली 2 मिलियन स्पीशीज आर देयर फॉर द प्लांट्स, 4.5 मिलियन स्पीशीज हैव बीन रिकॉर्डेड फॉर एनिमल्स। इतनी सारी स्पीशीज हैं मिलियंस में, टोटल ऑफ 6.5 मिलियन स्पीशीज, तो वी कांट से कि एक करेक्टर सबको जस्टिफाई करने वाला है ना, देयर विल बी समथिंग डिफरेंट, एंड वेयर देयर इज अ डिफरेंस ऑफ द स्मॉल थिंग, छोटी सी चीज का डिफरेंस हो वहां पे क्या होता है, हम उसको नाम देते हैं एक्सेप्शन। अगर डिफरेंस बहुत बड़ा होता है तो वो स्पीशी नया क्रिएट हो जाता है। ठीक है, यू डोंट हैव द चैप्टर ऑफ एवोल्यूशन, अदरवाइज यू कुड हैव स्टडीड कि कैसे ये स्पीशीज अलग से काउंट करते हैं। ठीक है, व्हाट लीड्स टू द स्पेसिएशन, दैट इज अ फॉर्मेशन ऑफ द न्यू स्पीशीज। ठीक है जी, हाँ जी, ये क्लियर हो गया। दिस इज द कंसेप्ट ऑफ द डबल सर्कुलेशन। हार्ट का स्ट्रक्चर बच्चे आपने खुद से देख लेना है, व्हाट आर द वेरियस पार्ट्स, लेबलिंग्स, द बाइकस्पिड वाल्व, ट्राइकस्पिड वाल्व, द पेरिकार्डियम, दैट इज द वॉल ऑफ इट। ठीक है, तो ये सारी ये वाली आपको लेबल्स यहाँ पे भी मिल गई है, आर्ट्रिया, एट्रिया और वेंट्रिकल्स की भी लेबलिंग मिल गई है। सो अदरवाइज सेमिलूनर वाल्व्स आर आल्सो देयर। व्हाट आर सेमिलूनर वाल्व्स एंड वेयर आर दे प्रेजेंट? सेमिलूनर वाल्व्स, वेयर आर दे प्रेजेंट? हैव यू हर्ड सेमिलूनर वाल्व्स? मैंने लिखवाए हैं आपको डायग्राम में, सेमिलूनर वाल्व्स। यू हैव स्टडीड द बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड है ना, कस्पिड वाल्व्स पढ़े आपने। ये सेमिलूनर कहाँ होते हैं? वॉल्स के बीच में। वॉल के बीच में क्या करेगा वो? वेयर आर द प्रेजेंट? नो आइडिया। एट द स्टार्ट ऑफ आयोटा एंड पल्मोनरी आर्टरी, जब आप आयोटा बनाते हो, पल्मोनरी आर्टरी बनाते हो, दिस इज एन ओपनिंग फ्रॉम द वेंट्रिकल, हेयर देयर आर प्रेजेंट द वेल्स लाइक दिस। ठीक है, ये वेल्स सेमिलूनर एट द स्टार्ट ऑफ आयोटा एंड पल्मोनरी आर्टरी फेसिंग वेंट्रिकल्स, वेंट्रिकल्स की तरफ, ये वेंट्रिकल की तरफ है ना, जब हम इसको आयोटा को बनाते हैं तो इस ओपनिंग के अंदर हम ये वाले छोटे छोटे से वेल्स शो करते हैं, दीज आर द सेमिलूनर वेल्स। ओके, बाइकस्पिड लेफ्ट साइड, ट्राइकस्पिड राइट साइड, सेमिलूनर व्हेन द ब्लड इज पंप, जब ये पंप होता है ब्लड तो क्या होता है, अब ये वाला अगर चैम्बर है तो बाइकस्पिड ऐसे आके बंद हो जाएगा ताकि ऑरिकल में ना जाए, है ना, बाइकस्पिड बंद हो जाते हैं। अब कहाँ जाएगा वो, क्योंकि जो सेमिलूनर वाल्व्स हैं दे आर नॉट पॉइंटिंग डाउनवर्ड्स, दे आर पॉइंटिंग अपवर्ड्स लाइक दिस। ठीक है, जब प्रेशर लगा वेंट्रिकल से तो ये और वाइड हो जाती है एंड द ब्लड रशेस टुवर्ड्स द आयोटा। ठीक है, सो एक गेट बंद हो जाता है, दूसरा गेट खुल जाता है सेमिलूनर वाल्व्स। गेटिंग? चलो, थैंक यू सो मच बच्चे। इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी, सेंड अ मैसेज टू मी इफ यू हैव एनी डाउट।